वालेकुम नाजरीन मैं सैयदा ज़ायर आबदी आपकी मेज़बान आज आपकी ख़िदमत में एक बहुत हसास मौजू लेकर आई हूँ ये मौजू हमारे माशरे में अक्सर घरों में पाया जाता है और इसकी वजह यह है कि हमारे हमसे हम वालिदैन से हम वाले घरों में कुछ ऐसी गलतियां हो जाती हैं जो एक आगे चलकर बच्चों के लिए एक नाखुशगवार सूरत हाल का बायस होती हैं तो जब खुदा बंदे करीम आपको औलाद अता करता है तो उसकी ज़िम्मेदारियाँ भी होती हैं पैदा होने से लेके शादियां शादियाँ होने तक काफ़ी ज़िम्मेदारी होती है अब शादी के बाद ये उनके अपने ऊपर होता है कि वो आपके पास रहते हैं या नहीं रहते हैं या जो भी उनका तर्ज़मल होता है वो खुद ज़िम्मेदार हो जाते हैं लेकिन आपकी अपनी जिम्मेदारियां अपनी जगह होती हैं तो देखिए जब शादी का वक्त आता है अब आपने पढ़ाया लिखाया तमाम काम किए उनके पूरी तंदही से लेकिन जब शादियों का वक्त आया तो गफलत हो गई खूब से खूब तरकी तलाश में कोताही हो गई या सूरत यह मैंने उद मरतबे की बात बताई बजह उद मरतबे को इतनी अहमियत दी जाती है कि बच्चियों की उम्र निकल जाती है, बाज जगह शख्सियत आड़े आ जाती है कि हमारी बेटी से अच्छा हो तो करेंगे शादी इसकी वरना इंतज़ार करेंगे अब मैं आपको बताती हूँ कि ज़िंदगी के तवील तजुर्बे ने जो मुझे सबक दिया ये चालीस साल पहले की बात है चूँकि मैं अपने घर पे मैंने ट्यूशन सेंटर भी खोल लिया था और उस वक्त खोला था जब लोग ट्यूशन सेंटर के नाम से वाकिफ भी नहीं थे तो इस तरह से मेरे सोशल ताल्लुक भी बहुत बन गए थे मैं महल्ले की वाहिद टीचर थी जिसके पास माशाल्लाह पूरे महल्ले के बच्चे बच्चियां आया करते थे इस तरह से मेरे सोशल ताल्लुक भी अच्छे हो गए अब अक्सर आ जाती थी ख़वान के हमारे बेटे का रिश्ता देख दीजिए हमारे कोई आ जाती थी बच्ची के हमारे भाई का रिश्ता चाहिए कोई आ जाती थी कि मेरी अपनी शादी करवा दीजिए अब मैं आपको चंद रिश्तों के अहवाल बताती हूँ जैसा कि मैंने बताया है कि अपनी औलाद को अपनी बेटियों को कुवारा बुढ़ापा मत दीजिए ये एक बच्ची थी बिल्कुल मेरे पड़ोस में दीवार बीच ये जैसा कि होती हैं लड़कियाँ पाकिस्तानी घरानों में सांवला रंग कोई गहरा सांवले की कोई हल्के सांवले की और कोई कोई इनमें गोरी भी होती है अब ये एक मुनासिब ग रंग की लड़की थी आ, अच्छी पढ़ी लिखी थी और अब इसकी शादी हो जानी चाहिए थी ऐसे में एक खातून आई उन्होंने कहा कि बज्जो मेरा आपके चूँकि इस घर में आना जाना है तो आप आ, मेरे भाई का रिश्ता देके देखिए छोटा भाई है मेरा पढ़ा लिखा है अच्छी जॉब है और सब उसने मैंने कवाइफ़ ले लिए और जाके मैंने रिश्ता दे दिया वहाँ से जवाब आया देखिए मैं पूरी ईमानदारी से ये इसलिए बयान कर रही हूँ कि मेरे अल्फाज की गवाही मेरे परवरदिगार के पास लिखी जा रही है अगर मैं ग़लत बयानी करूँगी तो मेरे तकरीर और तहरीर दोनों नाकारा कर देगा परवरदिगार आलम अगर मैं किसी के ऊपर इल्ज़ाम तराशी करूँगी या किसी पर बहुतान लगाऊँगी जो कुछ पेश आया है वो मैं बता रही हूँ रिश्ते का जवाब आया चंद रोज़ रुकने के बाद के हम रिश्ते में हाँ कर देते लेकिन जॉब या तो पी आई ए में होती या बैंक में होती यानी सब सुपीरियर जो डिपार्टमेंट्स हैं पाकिस्तान के महकमे थे उस वक्त बाद में तो उनका भी तियाँ पाचा हो गया तो ये रिश्ता इनकार हो गया जॉब की वजह से जबकि लड़का बड़ी अच्छी जॉब कर रहा था किसी जगह अब मैं आपको बताऊं कि जिस वक्त लड़के नए नए मुस्तबिल बनाने के उसमें आते हैं तो वो हल्के होते हैं उनकी शख्सियत भी हल्की होती है दुबले पतले से होते हैं उनकी जेब भी हल्की होती है उनकी जेब में बहुत सरमाया नहीं होता है और फिर जैसे जब शादी होती है तो अल्लाह ताला की बरकत ऐसी आती है उनके उनकी जेबें भी भारी हो जाती हैं वो ख़ुद भी भारी भरकम हो जाते हैं अल्लाह ताला उनके आंगन में फूल गुंचे भी भेज देता है लड़कियां एक एक कमरे में ब्याह के जाती हैं और चंद बरसों में वो अपने ताती बंगलों के मालिक होती हैं लेकिन यहाँ पे खुदा के उस पर भरोसा करने के बजाय जॉब के ऊपर बात आ गई कि जॉब या तो बैंक में हो या फला फला जगह हो तीन चार नाम लिए कि ऐसी जगह से रिश्ता हो तो आप हमें बताइएगा यानी उन्होंने बंद बांध दिया कि अब इनके अलावा रिश्ता नहीं चाहिए ठीक है भाई चली गई फिर वो चले गए पड़ोस से वो घर आना कहीं और कुछ अर्से के बाद तीस साल के बाद मेरी मुलाकात हुई अल्लाह जाने कहाँ हुई ये तो मुझे नहीं मालूम लेकिन आप यकीन कीजिए कि वो लड़की जो एक अच्छी खूब खूबरू लड़की थी जामा जेब लड़की थी जिसके चेहरे पे एक मलाहत थी रंग गंदमी होने के बावजूद हर लड़की को आलम, हर लड़की का चेहरा एक वक्त में पुरशबाब बना देता है उस वक्त वो उसने कुछ मेकअप भी ना किया हो तब भी देखने वाले कहते हैं वाह कितनी प्यारी बच्ची है वो लड़की बूढ़ी हो गई थी जाहिर तीस अगर वो उस वक्त बीस साल की थी तो तीस साल बाद जब मुलाकात हुई तो वो पचास साल की मुझे म, अफसोस हुआ माँ बाप दुनिया से गुजर गए थे और वो कहाँ रह रही थी मुझे नहीं मालूम मैंने पूछा भी नहीं लेकिन चंद सरसरी बातें हुई उसके बाद नशत हमारी तमाम हो गई लेकिन मेरे दिल पे आज भी नक्श है कि उस बच्ची को महज उसके लिए खूब से खूब तर की तलाश में उसको कुंवरा बुढ़ापा दे दिया तो ये चीज़ें ये नज़रिया अच्छा नहीं है मेरे ख़्याल से ये नज़रिया अच्छा नहीं है अच्छा देखते हैं कहते हैं बकरी भी बांधते हैं तो छाँव देख के बांधते हैं ना कि बेटी देना लेकिन इतना खूब से खूब तर ना रखिए कि जो बच्चियों के लिए जहर कातिल बन जाए अब दूसरा केस मैं बना बताती हूँ ये लड़की खूबसूरत थी ये ये आम लड़कियों से हट के खूबसूरत थी पढ़ी लिखी थी ग्रेजुएट कर लिया था इसने ग्रेजुएशन कर लिया था ग्रेजुएट हो गई थी और अब इसकी शादी हो जानी चाहिए थी फिर वही आया एक रिश्ता के जो हमारे बेटे की शादी करवा दिए मैंने कहा अच्छा मेरी जो मैंने लड़का उन्होंने कहा हमारे पहले भाई को देख लीजिए भाई बेटा दोनों आई थी ना तो मैंने कहा ठीक है मैंने देखा मुझे बहुत पसंद आया मेरी अपनी कोई बहन होती तो शायद मैं पहले उसको ही दिखा देती लेकिन माशाल्लाह मेरी एक बहन थी छोटी वो निमट गई थी अब मैं गई उस घर में और जाके मैंने बताया कि लड़का है ऐसा है ऐसा है कवायफ तो मैं ले लेती थी, थी ताकि मैं खाली हाथ ना जाऊं और फिर उसके बाद बाकायदा उन लोगों ने बरदिखवा किया बरदिखा हम उर्दू स्पीकिंग में कहते हैं जो लड़के को बुलाया जाता है और घर वाले आते हैं दोनों ख़ानदान मिल बैठते हैं और फिर वो फ़ाइनल हो जाता है उस दिन समझिए समझ लीजिए गी, समझ कि फ़ाइनल हो चुका होता है हो जाता है शादी के लिए लड़का बरदिखावा भी हो गया और बदे के बाद उन्होंने कहलवाया कि वो लड़का बिजनेसमैन था उसका काफ़ी बड़ा कारोबार था इलेक्ट्रॉनिक्स का जवाब आया कि बज्जो इनसे कहिएगा कि ये अपने बेटे का कारोबार बदल लें ये कारोबार हराम का कारोबार है और हम हराम का कम, हराम की कमाई में अपनी बेटी नहीं दे सकते हैं अब मुझे नहीं पता मैं कोई दीन तो हूँ नहीं जो मैं बताऊँ कि इलेक्ट्रॉनिक्स का कारोबार करने वाले हराम कमाते हैं कि हलाल कमाते हैं लेकिन जहन कुछ राज़ी नहीं हुआ इस तोज़ी पर कि इलेक्ट्रॉनिक्स का कारोबार हराम का कारोबार है इसमें टेप रिकॉर्डर बिकते हैं इसमें प्लेयर बिकते हैं बहरहाल मैंने दूसरी लड़की दिखा दी वो हो गई शादी उसकी बच्चे की फिर वही एक अरसे दराज के बाद मेरी मुलाकात हुई उन लोगों से पता चला लड़की बेचारी कुम्वारी बूढ़ी हो गई और ये सूरत हाल जबकि घर में छोटे बहन भाई भी हों क्योंकि वो जब बड़ी शादी के काबिल हो रही है तो छोटे बहन भाई भी तो शादी के काबिल हो रहे हैं उस वक्त इंतहाई क्रिटिकल सूरत हाल हो जाती है जब छोटे बहन भाइयों की शादियां हो रही हों और बड़ी कुंवारी बैठी हुई हो अरसे दराज के बाद जब मेरी मुलाकात हुई मैंने पूछा तो पता चला सब छोटे बहन भाइयों की शादियां हो गई वो कुंवारी बूढ़ी हो गई मुझे इतना अफसोस हुआ एक लड़की जो हर लड़की चाहे उसका कद छोटा हो वो जैसी हो वो लड़की होती है अल्लाह ताला अपनी मखलूक से बड़ा प्यार करता है अपने बंदों के लिए तमाम अगर वो दुनिया में भेजता है तो वो तमाम वसायल दे के भेजता है ऐसी बात नहीं है कि वो वसायल ना दे उन वसायल को हासिल करना हमारा अपना काम होता है और जहाँ वालदन वसाइल को इस्तेमाल नहीं करते हैं खूब से खूब तरकी तलाश में बैठते हैं वहाँ बड़ी तकलीफ देह सूरत हाल पेश आती है बस ये दो मिसालें मैंने आपको दी हैं वरना हमारे माशरे में ये मिसालें बिखरी हुई हैं इसलिए मैं गुजारिश कर रही हूँ बहसीत एक बुज़ुर्ग के उन बच्चियों के वालद से जो कि इस वक्त नौजवान बच्चियों के वाले हैं कि अपने बेट अपनी बेटी के लिए रिश्ते के लिए खूब से खूब तर की तलाश में ना रहिए हम पल्ला जो बच्चा आए उसको कंसीडर कीजिए और उसको घर रख्सत कर दीजिए आप देखिएगा शादी के बाद वो तमाम चीज़ें जो आपके अरमान हैं खुदा उनसे बढ़ के देता जाएगा बस यही मेरी पोस्ट थी खुदा नासिर और किसी को मेरी बात बुरी लगी हो तो मुझे माफ़ कर दीजिएगा और इसके साथ मैं आपसे इजाज़त चाहूँगी दुआओं बहुत सी दुआओं के साथ कि अल्लाह ताला आपकी मदद फ़रमाए आपके घर में जो बच्चे बच्चियाँ शादियों के काबिल हैं उनको नेक बर नेक घर अता फ़रमाए आमीन, समीन आमीन इलाही आमीन खुदा नासिर खुदा खुदा हाफिज़